السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. علماء کرام، بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں، میں نے سورہ کہف سورہ نمبر 18 کی آیت نمبر 10 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج میری تقریر کا عنوان ہے نوجوانوں کے نام. اللہ رب العالمین کا بھی انتہا شکر اور احسان کہ ہم اور آپ اپنا وقت لگا کر یہاں جمع ہیں. اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرما لے، آمین. اس کے بعد میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں بلایا. اللہ مجھے حق بات کہنے، خود عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین. سامعین کرام، جوانی سب سے اہم چیز ہے، لیکن کیا ہوتا، کبھی کبھی جوانی دیوانی ہو جاتی ہے. انسان کا تین حصہ ہے، بچپن، جوانی، بڑھاپا. بچپن میں محبت لوگ فری میں دے دیتے ہیں، جوانی میں محبت خریدنی پڑتی ہے اور بڑھاپے میں محبت کی بھیک مانگنی پڑتی ہے. ارے بھائی، مجھ سے بھی محبت کرو. تو آج میں بات کروں گا اور نوجوانوں سے بات کرنے والا ہوں، خاص طور پہ آج کل وہ نوجوان جو پب جی گیم کھیل رہے ہیں، پھر اسی طرح ٹک ٹاک میں لگے ہوئے ہیں، پھر اسی طریقے سے پوری پوری رات جاگتے رہتے ہیں. موبائل فون کے بارے میں ہم اور آپ جانتے ہیں اس کا غلط استعمال. چھوٹے بچے کے ہاتھ میں موبائل دے دیجئے تو رونا بند، چھوٹے بچے کے ہاتھ میں موبائل دے دیجئے تو رونا بند، اور بڑے بچے کے ہاتھ میں موبائل دے دیجئے تو رات بھر سونا بند. وہ سوتے نہیں، پوری پوری رات جاگتے رہتے، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو. تو پوری پوری رات جاگنا، اس پر بھی ذرا بات کریں گے. پھر اسی طریقے سے آج کل دیکھ لیجئے، کچھ نوجوان ایسے ہیں ان کے بال رکھنے کا انداز ہی الگ ہے. ایک پکچر میں میں نے دیکھا، ایک پکچر مطلب ایک میرے موبائل پر کسی نے بھیجا، ایک صورت بھیجی، تو وہ سور کٹ بولتے ہیں اس کو. اب کہاں معلوم کہاں کا سور ہے، کہاں سے چلایا اٹھ کے پتا نہیں، اب وہ بھی ہیرو بن گیا ہے. تو بال بھی ویسے کاٹتے، کبھی کبھی داڑھی بھی ویسے ہی کاٹ لیتے ہیں. جیسے بال کاٹتے ہیں وہ کیا، چاروں طرف گھما کے کاٹا اور بیچ میں اٹھا دیا. ابھی آئی پی ایل چل رہا ہے، مارچ میں شروع ہوا، اپریل مئی تک چلے گا. تو ویسٹ انڈیز ٹیم کے ایک دو کھلاڑی ہے نا جس کا نام ہے رسل، پھر اسی طرح سنیل نارائن، تو اس کا بال کیسے کٹا ہوا ہے. تو اپنے نوجوان بھی کچھ لوگ ویسے ہی بال کاٹ کے گھوم رہے ہیں. کچھ نوجوانوں کو آپ دیکھیے کان میں بالی پہن کے گھوم رہے ہیں. رے بھائی، تو تو مرد پیدا ہوا تھا تو عورت کب سے بن گیا بھائی، پتہ ہی نہیں چل رہا. پھر اسی طرح آپ دیکھیے ایک چیز اور ہے، کپڑا پہننے میں پھٹی پینٹ آ گئی ہے. یہ پھٹی پینٹ کیا ہے بھائی؟ پھٹی پینٹ تو بےچارے غریب لوگ پہنتے ہیں، لیکن اب تو مالدار لوگ بھی پھٹی پینٹ پہن رہے ہیں. اور پھٹی پینٹ کا مطلب لڑکے بھی پہن رہے ہیں، لڑکی بھی پہن رہی ہے، اور پورا پیر نظر آتا ہے، پھٹی پینٹ. کسی شاعر نے کہا، کمی لباس کی تن پہ عجیب لگتی ہے، کمی لباس کی تن پہ
अजीब लगती है, अमीर बाप की बेटी गरीब लगती है। यानी बेचारी गरीब है तभी तो फटी पैंट पहने हुए है। भाई गरीब लोग ही फटा पुराना पहनते हैं, लेकिन आजकल तो मालदार लोग, आजकल तो मालदार लोग फटी पैंट पहन के घूम रहे। भाई भी घूम रहा, बहन भी घूम रही है फटी पैंट। या बनी आदम कद अंजलना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतकुम व रीशा, सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 26। उसके अंदर क्या है, ऐ आदम की औलाद, हमने तुम लोगों के लिए लिबास उतारा ताकि सतर को छुपा के रखो। पूरी जांग खोल के दिखा रहे हैं, निचला हिस्सा खोल के दिखा रहे हैं। अब देखिए कपड़ा ऐसा भी फटा हुआ है, ये साइड से भी एक कट आ गया है, ये गोल गोल फाड़ देने का, पीछे से भी आ गया गोल गोल फाड़ देने का, ये साइड से भी फाड़ देने का, इधर से भी फाड़ देने का, पीछे से भी फाड़ देने का। अब कहां कहां फाड़ फाड़ के लाएंगे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और हमारे भी कुछ नौजवान इसी में लगे हुए हैं, कुछ बहन भी यही पहन रही है। अब आगे चल के भाई लोगों भी सोच रहे होंगे कि हमारे लिए फटी पैंट, तो अभी उनके लिए पैंट फटी है, कुर्ता उनका कब फटेगा ये पता नहीं, लेकिन जल्द ही वो सब भी आने वाला है। तो ये फैशन है, फैशन। तो मैं जरा उन लोगों से भी बात करूंगा जो भी वक्त मिला हुआ है, और पैगाम नौजवानों को देना है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, माशाल्लाह बहुत सारे नौजवान बड़े अच्छे हैं, बहुत प्यारे हैं, माशाल्लाह नमाज में आगे हैं, तहज्जुद गुजार हैं अल्हम्दुलिल्लाह, चेहरे पर दाढ़ी है, नूरानियत है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन कुछ लोग जरा बिगड़े हुए हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं वो पीने में मस्त हैं, कुछ लोग जीने में मस्त हैं, सब अपने अपने में मस्त हैं, शराब कबाब शबाब उसी में अपना वक्त लगा रहे हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सुई अपने जिस्म में भोंक रहे हैं। क्यों अंदर भोंक रहे हैं भाई? कुछ लोग ऐसे हैं जो धुमकी ले रहे हैं, अब वो कुछ अफ्यून सूंघ रहे होंगे, कुछ ना कुछ कर रहे होंगे। और मुझे कहने दीजिए, बंबई के कुछ इलाके खास हैं, मुस्लिम इलाके, जिसमें से आपका गोंडी भी है, मुझे कहने दीजिए। फिर इसी तरीके से धारावी का इलाका है, और कुछ इलाके ऐसे हैं जहां मुस्लिम पॉपुलेशन ज्यादा है, वहां गरीबी है, तो मनशियात वहां ज्यादा है, नशा वाली चीज ज्यादा है। क्यों ऐसा, क्यों ऐसा? उलमा से भी अपील करता हूं, मिंबरों मेहराब से आप जरा लोगों को समझाइए, जा के समझाइए, मसलकी चीज बहुत हो गई भाई। रफाए दैन करना, सीने पर हाथ बांधना, कब तक ये लड़ाई लड़ते रहेंगे, अपनी कौम बर्बाद हो रही है, क्या कहा जाए। कभी कभी ऐसा भी होता है हमारी कुछ बहनें दूसरों के साथ भाग रही हैं, मुझे कहने दीजिए। पूना तो आप लोग जानते ही हैं, पूना महाराष्ट्र के अंदर है, और ये पूना ऑक्सफोर्ड है, ऑक्सफोर्ड तालीम के मामले में, एजुकेशन के मामले में। तो पूना में चूना लग गया, पूना में चूना। अब चूना कैसे लगा, मौली साहब मिसाल देते, अक्टूबर 2016 से अक्टूबर 2017 तक 44 मुस्लिम लड़कियों ने अपना धर्म छोड़ के हिंदू धर्म कबूल कर लिया है। देखा आपने, चूना लग गया धर्म का। तो ऐसी पढ़ाई का फायदा क्या है भाई? और आपके गोंडी का वाक्या है, व्हाट्सएप पे आया था, कुरला के अंदर, बंबई शहर में कुरला, अंजुमन खैरुल इस्लाम कोई कॉलेज है क्या? अरे भाई है क्या? हावी साहब है, बोल रहे हैं है। यही की रहने वाली, गोंडी की रहने वाली लड़की वहां पढ़ती थी, पठान लड़की, किसी ने कहा व्हाट्सएप पे भेजा। तो रास्ते में आते जाते उनको एक हिंदू लड़के से प्यार हो गया, आजकल बहुत चल रहा है भाई, प्यार हो गया और इश्क अंधा होता। उसके बाद उस लड़के ने कहा कि आपने इस्लाम धर्म छोड़ना। उस बहन का नाम था फरहीन, उस बहन ने अपना धर्म छोड़ दिया, जानवी अपना नाम रख लिया, शादी हो गई। तब उसको पता चला कि ये लड़का सही नहीं है, एक बच्चा भी हो गया। तो अब क्या वो कमा रही है, बच्चे का पेट पाल रही है और शौहर का भी पेट पाल रही। अभी अक्टूबर या नवंबर 2018 में उस लड़की ने खुदकुशी कर ली, सुसाइड कर लिया, वो मर गई। देखा आपने, दीन धर्म से भी गई, दुनिया से भी चली गई। और पुलिस स्टेशन में आप जाइए, अरे चले जाइए, उलमा से भी अपील करता हूं आप लोग भी जाइए, कोर्ट में भी जाइए,
अर्जी दाखिल है कि मैं शादी करूंगी तो उसी से करूंगी, वरना जान दे दूंगी, मर जाऊंगी। अरे भाई, मेरी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? माशाल्लाह, इतनी बड़ी तादाद में लोग यहां मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह। बात आ रही ना समझ में? अल्हम्दुलिल्लाह। जाके पुलिस स्टेशन में जाइए, तहकीक कीजिए। अरे मियां बीबी राजी तो क्या करेगा काजी? अच्छा, मां बाप ने पढ़ाया लिखाया इसी काम के लिए क्या? क्या मां बाप इस लायक भी नहीं बचे हैं कि शादी कर सकें? याद रखिएगा, जो भी बहन भाग के शादी कर रही है या जो कोई उसको पटा के लेके जा रहा है, भगा के लेके जा रहा है, वो सही नहीं है। अयो ममरत नकहत बगैर इज़्न वलीहा फनिका हुआ बातुलुन, फनिका हुआ बातुलुन, फनिका हुआ बातुलुन। सुनन तिर्मिज़ी किताबुन निकाह हदीस नंबर 1102। जिस औरत ने अपना निकाह बगैर अपने वली की इजाजत के कर लिया, वली की इजाजत नहीं है यानी अब्बा ने इजाजत नहीं दी, भाई राजी नहीं है, घर के लोग राजी नहीं है, लेकिन उसने भाग के शादी कर ली, उसका निकाह बातिल है, बातिल है, बातिल है, बेकार है, बेकार है, बेकार है। और ये चल रहा है अपने समाज में। तो मुझे जरा इन लोगों से भी बात करनी। आप बुजुर्ग लोग सोच रहे होंगे कि मौली साहब हम लोग फिर किस काम के लिए आए हैं? तो मेरा यही कहना है कि नौजवानों के बिगड़ने में हम लोगों का भी हाथ है, उनको बिगाड़ा जा रहा है बड़े पैमाने पर। और नौजवान अगर सुधरे हैं तो हम लोगों का भी नाम होगा, माशाल्लाह फला जगह के बड़े अच्छे सुधरे। मुझे कहने दीजिए, खास तौर पे मुस्लिम इलाकों में वीडियो गेम चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं? कहां उलमा उसके खिलाफ मुहिम चला रहे हैं? वीडियो गेम की आड़ में और कौन कौन से गेम चल रहे हैं ये सब पता है? मौलवी लोग जाएंगे वहां बोलने? और कितने होटल वाले भी क्या क्या कर रहे हैं वो सब पता है सबको? जाएंगे मौलवी लोग बोलने? चंदा बंद हो जाएगा मेरे भाइयों, ये सब क्या हो रहा है? इसलिए मैं कहता हूं नौजवानों को बिगाड़ा जा रहा है। और आपको मालूम है सप्लाई वगैरह का भी सब काम चल रहा है। कौन सप्लाई कर रहा है भाई? इधर से उधर लड़कियां कौन सप्लाई कर रहा है? जब पता चलेगा तो आपको लगेगा कि मुस्लिम लोग भी इसके अंदर है, यही सब काम करेंगे। और ये सब काम हो रहा है, ये सब हो रहा है, धंधा चल रहा है। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, पूरे भारत देश में लगभग 40 लाख ऐसी औरतें हैं जो अपना जिस्म बेच रही हैं। 40 लाख ऐसी औरतें हैं लगभग जो अपना जिस्म बेच रही हैं। काश के उन बेचारी के लिए कुछ हो जाता, लेकिन कुछ तो बेचारी बेचारी है, और कुछ का शौकिया भी है, और कुछ का चल भी रहा है। एक जगह मैं बाल कटा रहा था तो साहब ने कहा, काटने वाले नज्जाम, काटने वाले हजाम ने, नाई ने कहा, मौली साहब बहुत गुस्सा आता है जनाब जी, बहुत गुस्सा आता है। बोले क्यों भाई? मैं अपनी आंखों के सामने देखता हूं, बुर्का पहन पहन के आती है और उसको कोई और लेके जाता है। कहां है अब्बू, कहां है अम्मी? फटफटिया पर बैठा के ले जाता है। कहां ले जाता है भाई? ये मोबाइल फोन जो हमने दे रखा है ना, उसका गलत इस्तेमाल जो हो रहा है। अब आप लोग कहिएगा ये कौन से मौली साहब चले आए जो मोबाइल फोन से रोक रहे हैं? जी नहीं, उसके गलत इस्तेमाल से रोक रहे हैं हम। और आप कड़ी निगाह क्यों नहीं रखते हमारी बेटी जो बिगड़ रही है या बेटा जो बिगड़ रहा है? जिम्मेदारी निभाना है, ज़करिया अलैहिस्सलाम की तरह निभाइए। या मरियम, काल या मरियम अन्ना लकी हादा, सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 37। मरियम, ये मौसम का फल आपके पास कहां से आया? मरियम, ये बेमौसम का फल आपके पास कहां से आया? आपकी बेटी कब निकलती है, कब बाहर जाती है, बुर्के के अंदर जाती है, स्कूल का बैग लेके जाती है? अरे स्कूल तक पहुंचती है कि नहीं पहुंचती? कभी हमने और आपने सोचा, देखा? आजकल लोग मौलवियों पर बड़ी कड़ी निगाह रखते हैं। आजकल कुछ लोग, और कुछ लोग क्या, ज्यादातर लोग इमाम साहब पर, मुअज्जिन साहब पर, खादिम साहब पर कड़ी निगाह रखते हैं। इमाम साहब अगर एक मिनट लेट आए तो बोलते रहते हैं, अल्लाह की कसम अगर उतनी कड़ी निगाह अपनी बेटियों पर रखें, बीवियों पर रखें, बहनों पर रखें तो सुधर जाएं। एक मस्जिद में तो पंचिंग मशीन लगी हुई है। अच्छा, इसलिए मेरी आवाज
मुतवल्ली साहब तक जा रही है, प्लीज अपनी मस्जिदों में आप पंचिंग मशीन न लगाइए, वरना बेचारे कुछ इमाम साहब कहेंगे कि ये जुमला बोलकर आपने और फंसा दिया। पंचिंग मशीन मतलब इमाम साहब जितनी मर्तबा पेशाब करने जाएंगे उंगली उसमें डाल के जाएंगे, मुतवल्ली साहब पेशाब करने जा रहा हूं, मुतवल्ली साहब दो नंबर जा रहा हूं, मुतवल्ली साहब एक नंबर जा रहा हूं। भाई पंचिंग मशीन अपने घर में क्यों नहीं? बेटी कब जा रही है, बेटी कब आ रही है, बेटा कब जा रहा है, बेटा कब आ रहा है, बीवी कब जा रही है, बीवी कब आ रही है, क्यों नहीं? पंचिंग मशीन घर के अंदर होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? अरे जो अपने बेटे के सामने मुंह नहीं खोल सकता, बेटी के सामने मुंह नहीं खोल सकता, पूरा मुंह आके इमाम साहब के सामने खोल देता है। मेरे भाइयों, मेरे भाइयों, हमें और आपको अपनी औलाद की फिक्र खुद करनी है, कोई दूसरा नहीं कर सकता। याद रखिएगा, नौजवानों से कहता हूं, क्या कहना भाई, जवानी की बड़ी अहमियत है। कल क़यामत के दिन जवानी के बारे में पूछा जाएगा। सुनन तिर्मिज़ी किताब सिफ़तुल क़ियामा किताब नंबर 35 हदीस नंबर 2416 अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तज़ूल क़दम इब्ने आदम यौम अल-क़ियामा मिन इंद रब्बिही हत्ता युसला अल-ख़म्स अन उम्रिही फ़ीमा अफ़ना व अन शबाबिही फ़ीमा अबला व अन मालिही मिन ऐन इक्तसबहु व फ़ीमा अनफ़क़हु व माज़ा अमिला फ़ीमा अलिमा। कल क़ियामत के दिन जब तक 5 सवाल न हो जाएं, पैर हिल ही नहीं सकते रब के दरबार से। 5 क्या है? उम्र के बारे में। हम और आप बर्बाद कर रहे हैं, पबजी गेम खेल रहे हैं, टिकटॉक में लगे हुए हैं, नेतागिरी में लगे हुए हैं, चाय खाने पे टाइम पास कर रहे हैं, चाय हिला हिला रहे हैं। अभी अप्रैल से इलेक्शन 2019 में जो है शुरू हो रहा है। अच्छा, फलाने जगह का नेता कौन चुना जाएगा, कौन आ रहा है, दिस है और डैट है, कबर में पूछा जाएगा हमसे क्या? अल्लाह ताला पूछेंगे क्या? काहे को जाए अपना मत्था खर्च करने, दिमाग खर्च करने, लेकिन कर रहे, चाय हिला हिला के कर रहे, चल रहा। मेरे भाइयों, पूछा जो जाएगा तैयारी कर लीजिए। उम्र के बारे में, नंबर 2 जवानी के बारे में, इसलिए जवानी की बड़ी अहमियत। बुढ़ापे के बारे में कोई नहीं पूछता। आजकल हम और आप बुढ़ापे में ज्यादा अमल कर रहे हैं, लेकिन मैं अमल के खिलाफ नहीं हूं, जवानी के बारे में। कर जवानी में इबादत काहिली अच्छी नहीं, कर जवानी में इबादत काहिली अच्छी नहीं। जब बुढ़ापा आ गया, कुछ बात बन पड़ती नहीं। बूढ़े होने के बाद क्या होगा? वक्त पीरी गुर्ग जालिम मी शवत परहेजगार। बुढ़ापे के वक्त तो जालिम भेड़िया भी सुधर जाता है, छोड़िए ना। अब जब कोई चीज की ताकत नहीं रह गई, तब सुधर गए तो फायदा क्या है? अरे भाई, जब खून के अंदर गर्मी रहे तब सुधरे तब फायदा। कल क़यामत के दिन पूछा जाएगा जवानी के बारे में। नंबर 3 माल के बारे में, कहां से कमाया? आजकल देख लीजिए, इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी उसके सर, पूछा जाएगा कहां से कमाया। 4 सवाल होगा माल के बारे ही में, कहां गंवाया, कहां खर्च किया। अब देख लीजिए, मदरसा के लिए मांगने के लिए जाइए, मदरसा के लिए, मस्जिद के लिए नहीं देगा, लेकिन शेरो शायरी के लिए, औरत सबको देखने के लिए कौन आ रही है? कुछ लोग तो टोपी पहन पहन के आते हैं, आह शायरा ने क्या पढ़ा है, आह नारा नारा ले नारा। लेकिन मस्जिद के लिए कोई पैसवा नहीं निकालता, मदरसे के लिए नहीं निकालता, लेकिन कहां पैसवा निकल रहा है? मुशायरे के लिए, आह पैसे वो पैसा निकाल ले। तब क्या होगा इस कौम का? चलिए, अब हम क्या करें भाई? पूछा जाएगा कहां से कमाया, कहां गंवाया, कहां खर्च किया। और आखिरी सवाल होगा, जितना जानता था उस पर कितना अमल किया। अब आइए धीरे धीरे चलते हैं। मैं उन भाइयों से बात करना चाहता हूं जिन्होंने अपने बाल कटवा लिए चारों तरफ से और बीच में उठा दिया। अपने बाल चारों तरफ से कटवा लिए और बीच में उठा दिया, ये काहे उठाए हुआ भाई? हदीस के अंदर मना है। हदीस के अंदर क्या आया? सही बुखारी किताबुल अदब किताब नंबर 78 हदीस नंबर 5920 अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, यनहा अनिल क़ज़ई, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कज़ा से मना फरमाया। कज़ा का मतलब है कुछ बाल काट दिया जाए, कुछ को छोड़ दिया जाए। आजकल तो माँ खुद ही ले जाके कटवाती है, मेरा बेटा उस कट को काटेगा, अरे मेरे बेटे का ऐसा काटो। अब काटने के अंदर भी काट है, वो कैसे? पूरा निशान लगा लगा के कट मार रहे हैं, अब पूरे जितने का कटा हुआ है सबका पूरा वहां रखा। ऐसे कट मारना कि ऐसे कट मारना, ये हीरो का कट मारना कि उसका कट मारना, सब कटवा रहे हैं, कटवाते रहिए, मौली साहब का कहें। लेकिन जो मना है वो मना है भाई। फिर इसी तरीके से फटी पैंट के बारे में तो हमने बोल ही दिया। पबजी गेम, ये तो बड़ा मसला है भाई, ये पबजी गेम। नौजवान लोग लगे हुए हैं,
अभी जल्दी अखबार के अंदर आया कि पटरी पर बैठे हुए दो नौजवान थे, पबजी गेम खेलते रहे, ट्रेन हॉर्न मारती रही। अरे वो सीटी मार रही है लेकिन इनका दिमाग चल ही नहीं रहा, पबजी गेम खेल रहे हैं, और बिलाखिर दोनों लड़कों ने अपनी जान दे दी। जान दे सकते हैं लेकिन पबजी गेम खेलना छोड़ नहीं सकते। एक साहब ने कहा कि मौली साहब अब मैंने कान पकड़ लिया है, पबजी गेम नहीं खेलूंगा। छोटे बच्चे से आप पूछिए क्लास में, बेटा तू क्या बनेगा? मौलवी कोई नहीं बनता। मैं मौलवी बनूंगा, कोई नहीं बोलता। बेटा क्या बनेगा? डॉक्टर बनूंगा। बेटा तू क्या बनेगा? इंजीनियर बनूंगा। बेटा तू क्या बनेगा? बेटा तू क्या बनेगा? पुलिस बनूंगा। क्यों, सबको पीटेगा क्या? पुलिस बनूंगा मैं। एक लड़के ने कहा मैं चाहता हूं कि मैं मोबाइल बन जाऊं। बेटा क्यों मोबाइल बन जाएगा? इसलिए कि मेरे पापा मोबाइल में बहुत खेलते हैं, उसी बहाने पापा से मुलाकात तो हो जाएगी। अपने बच्चों के लिए वक्त दीजिए वरना बच्चे बिगड़ जाएंगे, वक्त निकालिए। अब्बा जब रात में आते हैं तो बच्चे सो रहे हैं, और बच्चे जब सुबह स्कूल जाते हैं तो पापा सो रहे हैं, पता ही नहीं। तो आगे चल के बिगड़ेगा कि नहीं बिगड़ेगा? बिगाड़ने में माँ बाप का भी बहुत बड़ा हाथ है। एक साहब ने फोन किया, कहा मौली साहब मेरा बच्चा बिगड़ गया। ये सच्चा वाक्य सुना रहा हूं। काहे बिगड़ा भाई? मेरी बीवी ने जिद करके कहा मेरे बेटे को फोटो वाला मोबाइल दीजिए। फोटो वाले मोबाइल को क्या बोलते हैं भाई? बहुत भारी लफ्ज है उसका, उसको एंड्रॉइड बोलते हैं क्या? ओ मेरे बेटे को फोटो वाला मोबाइल चाहिए। क्यों, मेरा बेटा सादा मोबाइल इस्तेमाल करेगा? अब बेचारा आदमी अपनी बीवी के सामने झुक गया। बाहर लोग सीना बहुत दिखाते हैं, इमाम साहब के सामने सीना दिखाते हैं, मौली साहब के सामने सीना दिखाते हैं, मुअज्जिन के सामने सीना दिखाते हैं, खादिम के सामने सीना दिखाते हैं। अरे बीवी के सामने सीना दिखाइए सर झुकाकर। यस यस, जो आप कह दें अभी खरीद के लाता हूं 50,000 का। अरे सही बोला कि गलत बोला? चल रहा है कि अरे सही सही, आप साथ दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ला के दे दिया। अब बेटे ने क्या किया, वो कनेक्ट हो गया बिल्कुल, और एक गैर मुस्लिम लड़की से वो फंस गया। पंचवक्ता नमाजी लड़का था, फंस गया, बोलता है मैं उसी से शादी करूंगा चाहे जो हो जाए। बेचारे को अपना घर बार छोड़ के दूसरी जगह जाना पड़ा, क्योंकि बीवी के नाम पे वो घर था, तो बीवी ने भी घर से निकाल दिया शौहर को। मेरे बेटे को अगर कुछ बोलेंगे ना, मेरा लाडला है, मेरा सोना है सोना। बच्चा अगर रोता रहे तो अम्मी खुद ही गाना लगा के देती, बेटा सुन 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 ले। अरे गलत बोल रहा हूं कि सही बोल रहा हूं? अब्बा खुद ही गाना लगा लगा के देते, बेटा सुन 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 सुन। नहीं नहीं, अब क्या हुआ, बीवी ने मुझको निकाल दिया। उस आदमी ने कहा, अभी फिर फोन आया था, बोले मौली साहब दुआ कीजिए समझौता हो रहा है। यानी एक मोबाइल के चक्कर में, बेटा भी गया, अपना घर भी गया, खुद भी घर से बाहर हो गए। भैया उतना ज्यादा लाडो प्यार मत कीजिए। बाहर आप परदेश कमा रहे हैं, उनकी औलाद और बिगड़ी हुई है। जो लोग परदेश कमा रहे हैं उनकी औलाद और बिगड़ी हुई है। पैसवा भेज रहे हैं, इधर औलाद उड़ा रही है। कभी कभी उसकी बीवी भी गलत लाइन की तरफ चली जाती है, कहाँ कहाँ जाए। बच्चे भी बिगड़ रहे हैं, मोटर साइकिल फटफटिया और बुलेट खरीद लेते हैं, और इतना स्पीड में चलाते हैं कोई हिसाब, जान चली जाए लेकिन स्पीड कम नहीं होना चाहिए। कट मार, ये कट मार बहुत चलता अपने यहाँ, बाल कटा कटा के कट मार, ऐसा सीख गया कट मार, इधर से मार उधर मार, इस तरफ हुआ तो सही वरना सीधा कब्रिस्तान। कुछ नहीं लेकिन कट मारना चाहिए। इसी तरह कुछ नेता लोगों की भी औलाद बिगड़ी हुई है, कुछ पुलिस वाले की भी औलाद बिगड़ी हुई है, कुछ फौजी की भी औलाद बिगड़ी हुई है। नेता लोगों के बच्चे क्या बोलते, रे तेरा बाप नेता है कि तू नेता है? रे नेतागिरी करता है, वो भी नेतागिरी करता है। फौजी अफसर का बेटा, रे तेरा बाप फौजी है कि तू फौजी है? रे दादागिरी करेगा, तो कहीं कहीं दादागिरी चल दी। कुछ मौलवी लोगों की भी औलाद बिगड़ी हुई है, बाहर लंबी चौड़ी तकरीर कर रहे हैं, सबको समझा रहे हैं, और अपनी औलाद कहां, उस पर ध्यान ही नहीं, क्योंकि वो बाहर ही बाहर समझा रहे हैं। हाँ ऐसा है, कुछ जिम्मेदारियों की भी औलाद बिगड़ी हुई है, बाहर बहुत चलती है, अंदर चला के दिखाइए। तो मेरे भाइयों, ये सब चीज जो है अपने समाज के अंदर, उसको धीरे धीरे सही करना होगा। हमारे नौजवान जो पबजी गेम में लगे हुए हैं, मैं एक दो वाक्य सुना दूं। दिल्ली के अंदर ट्रिपल मर्डर हो गया, दिल्ली में ट्रिपल मर्डर हुआ, तीन कत्ल हो गए।
बच्चे को रोका, बेटा पबजी गेम मत खेल, क्यों नहीं खेलेंगे? अब उसने क्या किया, अब्बा को भी मारा, अम्मी को भी मारा, बहन को भी मार दिया, तीनों को मार दिया पबजी गेम खेलने से मना किया तो। और आज भी छोटे बच्चे जब डोरीमोन क्या क्या खेलते ना, वो मोबाइल में नहीं दीजिए तो रोना चालू कर देगा, और मोबाइल का नट ऐसे खोल देता है पता नहीं, बिगर पड़े हुए खोल देता है और सब मालूम है। इसलिए कितने भाई या कितनी बहनें ऐसी है, बेटा खोल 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 मोबाइल, फोटो वाला जरा खोल के दिखा ना बेटा, अच्छा वो गाना लगा के दिखा ना बेटा, तो दिखाइएगा और नचवाइएगा तो आगे चल के ना नचाएगा अच्छे तरीके से, और जब पूरा नचाता है तो बोलते औलाद बिगड़ गई, हमने और आपने बिगाड़ा है, हमने खुद का खोलने के लिए, गाना लगाने के लिए, दिखाने के लिए, और अब्बा सबके साथ देखते रहते, अम्मी भी देखते रहती, तो होगा कि आगे चल के नचाएगा ना उसी तरीके से। मेरे भाई हो पबजी गेम, दिल्ली के अंदर ट्रिपल मर्डर हो गया, बेंगलोर के अंदर एक लड़का मानसिक तौर पे बीमार हो गया, उसका दिमाग काम ही नहीं कर रहा, जब उसको हॉस्पिटल में ले जाया गया तो बोला अरे क्यों, मैं थोड़ा ना कुछ गेम खेलता था, मेरा दिमाग तो सही है। और अभी जनवरी 2018 से दिसंबर 2018 तक 200 लोगों ने तलाक की अर्जी दे दी है कि मेरा शौहर बस पबजी गेम में लगा हुआ है, मेरी तरफ ध्यान नहीं देता, तो आप इसके साथ नहीं रहना, झगड़ा चल रहा है पबजी गेम। ये पबजी गेम है क्या भाई, उसमें कह रहा था नकली फौजी बनते और पैराशूट के जरिए एक आइलैंड पर उतारा जाता है, 100 लोगों को, हथियार लेते हैं, एक दूसरे को मारते हैं, फिर आखिर में जो बचते तो उसको क्या बोलते हैं भाई, कुछ लोग साथ देंगे, विनर विनर चिकन। अरे बड़े भोले हैं आप लोग, लग रहा खेल ही नहीं रहे हैं, इसलिए कोई बता ही नहीं रहा है, विनर विनर चिकन, विनर विनर चिकन डिनर, मौली साहब ही को बोलना पड़ेगा, बड़े भोले लोग हैं। तो हमारे कुछ नौजवान इसी में लगे हुए, तो जब हार जाते हैं सामने वाले से तो क्या करेंगे, वो नकली में हार गया, नकली फौजी था, अरे असली फौजी बनना है तो आगे तैयारी कर भाई। तो जब वो हार जाता है गेम में तो वो देखना चाहता है और लोगों को भी दिखाना चाहता है, अच्छा मैं हार गया मैं बताता हूं, तो ऐसा भी चल रहा है। इसी तरीके से एक चीज चल रही है टिकटॉक। टिकटॉक का मतलब क्या है, एक ऐप है, उसको मोबाइल पर डाउनलोड कर लीजिए और मुंह को घुमाइए, मुंह को, ये लिप है ना, इसको जरा इस तरह गाना की तरह मुंह बनाते रहिए और पीछे गाना बजता रहेगा, बहन भी गाना बजा रही है, भाई भी बजा रहे हैं, अब्बा भी बजा रहे हैं, अम्मी भी बजा रही है, सब लोग बजा रहे हैं और पीछे गाना बज रहा है, और इसी तरीके से अपलोड कर देते सीधा, वाह वाह कितना बेहतरीन गाना गाया, कभी कभी डायलॉग मारते, इसलिए आप देखिएगा कुछ बहनों को पूरी तैयारी के साथ और पूरी खूबसूरती के साथ डायलॉग मारते, कहा जा रहा है मतलब पूरा स्टाइल में, फिर इसी तरीके से कुछ लड़के लोग भी अच्छा स्टाइल मारते और उसके बाद उसको सेव कर लेते और डाल देते सीधा, वाह वाह क्या गाना गा रहा भाई, क्या डायलॉग मार रहा भाई, वाह तो ऐसा बहुत चल रहा है, बेहयाई आम होती जा रही है, सब भाई बहन सब उसी में लगे हुए हैं, घर के अंदर भी चलता, अब्बा भी अम्मी भी पूरा वही हिसाब से, गाना वही हिसाब से तैयार करना और मुंह को हिलाना, बहुत चल रहा है पबजी गेम। अब तक 50 मिलियन लोग डाउनलोड कर चुके हैं इतना, और ये भी जो ऐप है ना टिकटॉक वाला वो भी बहुत चल रहा है, गाना लोग अपने मुंह को हिला हिला के गागा के सीधा नेट पर डालते चले जा रहे हैं। मेरे भाइयों अगर ये कौम इसी के अंदर रहेगी तो क्या होगा, फी हाज़िहिल उम्मा खस्फुन व मस्कुन व क़ज़फुन, सुनन तिर्मिज़ी किताबुल फितन किताब नंबर 31 हदीस नंबर 2212, इस उम्मत के अंदर धंसना फूट जाएगा, जमीन फट जाएगी, चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे, कब होगा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा ज़हरतिल क़ियान वल मआज़िब व शुरबतिल ख़ुमूर, जब नाचने गाने वालियों का ज़ुहूर होगा और नाच गाने के सामान मिलेंगे, तो ये टिकटॉक वो भी उसी में से नाच गाने का सामान, वह शुरबतिल खुमूर और शराब पी जाएगी, पीने वालों की भी तादाद बढ़ती जा रही है। मेरे भाई हो पीना छोड़ दीजिए, क्यों, गलासों में जो डूबे फिर ना उभरे जिंदगानी में, गलासों में जो डूबे फिर ना उभरे जिंदगानी में, हजारों बह गए इन बोतलों के बंद पानी में, नकर बर्बाद अपनी जिंदगी बोतल के दीवाने,
न कर बर्बाद अपनी जिंदगी बोतल के दीवाने, वो काटेगा बुढ़ापे में जो बोता है जवानी में। आज पी रहे हैं, जब वक्त आएगा कोई पूछने वाला नहीं होगा, हाय हाय अफसोस करेंगे। इसलिए मेरे भाइयों, सबसे मैं कहता हूँ, बच के रहिए। इसी तरह शराब, कबाब, शबाब और लड़की के पीछे जो भाग रहे हैं, हीरो पंती कर रहे हैं। हमारे कुछ नौजवान हीरो पंती कर रहे हैं, क्यों भाई? और सबके पास ऐसा नंबर सब है ना, ओ अच्छा गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, ये भी मसला वो चलता, अरे दूसरे के साथ ऐसी दोस्ती, अगर तेरी बहन के साथ कोई ऐसा कर ले तो वाह वाह। वैलेंटाइंस डे मना रहे हैं कुछ लोग 14 फरवरी को, फिर इसी तरह हाथ में हाथ डाल के घूम रहे हैं, घंटों फोन पर बात कर रहे हैं। किससे बात कर रहा भाई? मेरी गर्ल फ्रेंड है। अच्छा तेरी बहन को अगर कोई बना ले तो तब तो मैं खून पी जाऊंगा। अच्छा खून पी जाएगा? और तू जो किसी की बहन को बनाए हुआ ऐसा फंसा रहा है, वो तेरा खून नहीं पिएगा क्या? ये भी चल रहा है, आहा हीरो पंती कर रहे हैं। असल में फिल्मी दुनिया में जैसा देख रहे हैं वैसा ही चल रहा है। मेरे भाइयों, बच के रहना जरूरी है। बहनों से भी कहता हूं, जो बहनें इधर उधर भाग रही हैं उनको भी बच के रहना जरूरी है। बहनों तो ऐसी कैसी, उम्मे सुलैम रजी अल्लाह ताला अन्हा जैसी कि एक गैर मुस्लिम ने शादी के लिए पैगाम दिया तो कहा जी नहीं। सुनन सही किताब निकाह हदीस नंबर 3344, والله ما مثلك يا ابا طلحه يرد ولكنك رجل كافر وانا امراه مسلمه। अबू तलहा, आपका पैगाम बहुत अच्छा है निकाह का, लेकिन मैं मुसलमान औरत हूं और आप काफिर हैं, ये शादी कैसे होगी? लेकिन आजकल क्या हो रहा, नहीं मैंने शादी उसी से करना, ये कॉलेज की देन है, स्कूल की देन है। और आजकल जो हम और आप दीनी तालीम अपने बच्चों को नहीं पढ़ा रहे ना, तरबियत जो नहीं कर रहे ना, तो हम और आप अपने सामने देख रहे हैं। क्योंकि अगर बच्चे को मौलवी बनाएंगे तो पैसा कितना मिलेगा भाई? 2,000-5,000 रुपया। लेकिन अगर डॉक्टर बनाएंगे, इंजीनियर बनाएंगे, मास्टर बनाएंगे, तब तो बैंक बैलेंस हो जाएगा, है ना? तब तो बैंक बैलेंस हो जाएगा, ज्यादा पैसे आ जाएंगे। इसलिए वो सब तालीम देने का, अब धीरे धीरे ऐसा डर लग रहा है कहीं मदरसों में ताले ना लग जाए। मदरसों में हम और आप कैसे बच्चे को भेज रहे हैं? थर्ड क्लास, फर्स्ट क्लास डॉक्टर बनेगा, सेकंड क्लास इंजीनियर बनेगा, थर्ड क्लास मौलवी बनेगा। तो जब थर्ड क्लास मौलवी रहेंगे तो मेंबर से भी थर्ड क्लास ही बात होगी, फर्स्ट क्लास बात कैसे हो सकती, इल्ला माशाल्लाह। अब मौली साहब ऐसा नहीं बोल रहे कि ये सब है। मेरे भाइयों, अपनी चीज को संभाल के रखना जरूरी है। आप देख लीजिए, क्रिकेट का जब मैच होता तो उसमें चार चीज जरूरी है, चार चीज, बैटिंग प्रैक्टिस, फील्डिंग प्रैक्टिस, बॉलिंग प्रैक्टिस, उसके बाद मेंटली प्रैक्टिस। फिर भी कितने लोग सेंचुरी नहीं मार पाते, विकेट नहीं निकाल पाते। तो जब वो खेल के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं तो अपने दीन को बचाने के लिए हमें और आपको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी? अब सिर्फ इन जैसे जलसों से सिर्फ काम चल जाए तो नहीं होगा, इससे जोश आएगा और छोटे छोटे जलसों से होश आएगा। छोटे छोटे भी होते रहना चाहिए। तरबियत बहुत जरूरी है। मस्जिदों को पकड़िए, मदरसों को पकड़िए। हम और आप क्या किए हुए हैं? छोड़े हुए हैं जी नहीं। लेकिन मैं मुबारकबाद देता हूं जिन लोगों ने ये मजलिस सजाई है। तो मेरे भाइयों, तरबियत की जरूरत है, घर के अंदर भी घर के बाहर भी। जब ऐसा करेंगे तो बड़ा फायदा। अब एक दो बात बयान करके मैं आपसे रुखसतूंगा। हमारे कुछ भाई ऐसे हैं जो रात भर जागते रहते, रत जगे हो गए, और फजर के वक्त जब अजान होती तब सोने के लिए जाते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तरीका है? सही बुखारी किताबुल अजान किताब नंबर 10 हदीस नंबर 771 के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा से पहले सोने को और इशा के बाद बात करने को मना फरमाया। हम मुसलमानों की रात कब होती है, फजर रात कब शुरू होती है? इशा के बाद रात शुरू हुई, बंठन के निकले, कहां जा रहे हैं भाई? रात जाग रहे हैं, पूरी पूरी रात मटर गश्ती करते रहते, कहां घूम रहे हैं भाई? रात जाग रहे हैं। अच्छा, आप चले जाइए गैर मुस्लिम महल्लों को देखिए, वो लोग सो जाते, रात रात भर ऐसे जागते नहीं रहते, लेकिन हम और आप जाग रहे हैं। मेरे भाइयों, अगर ऐसे ही जागते रहिएगा तो ऊंचे ऊंचे ख्वाब कैसे पूरा होंगे? रात सोने के लिए है, और रात में सोना है और दिन में काम करना है, तब फायदा होगा। और सुबह के वक्त को अल्लाह ताला ने बरकत रखी है, सुबह के वक्त में बरकत है। अल्लाहुम्मा बारिक लि उम्मती फी बुकूरिहा, सुन्नत नबी दाऊद की हदीस है।
2606, اے اللہ میری امت کے صبح کے وقت میں برکت عطا فرما. اس لیے میں نوجوانوں سے کہتا ہوں, رات میں آپ سوئیے, صبح جلدی اٹھیے, وقت کا خیال رکھیے, نماز سے جڑے رہیے, اپنے آپ کو بنائیے. کیسے تھے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیسے تھے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام, کیسے تھے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. پھر اسی طرح آپ غور کر لیجیے, محمد فاتح نے 23 سال کی عمر میں قسطنطنیہ فتح کر لیا, پھر اسی طرح محمد بن قاسم نے 16 سال کی عمر میں سندھ فتح کر لیا, اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ 18 سال کی عمر میں کمانڈر بن گئے, مولانا ابوالکلام آزاد 8 سال کی عمر میں جتنی کتاب پڑھ لی ہے 40 سال میں بھی لوگ نہیں پڑھ سکے. اس لیے کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا, تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں, کچل جالا تھا جس نے پاؤں میں تاجے سرے دارا. اس لیے چھوڑیے, ہمت سے کام لیجئے, مایوس مت ہوئیے, آئیے کام کیجئے اور کچھ بنیے تو فائدہ ہوگا, اگر اس طرح بگڑتے رہیں گے تو نقصان. میں اپنی بات کو ختم کروں گا نوجوان کی دعا سے, ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا, سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 10, اے ہمارے رب تو اپنی طرف سے رحمت عطا فرما اور ہمارے معاملے میں آسانی کر دے, آمین. اے اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور کر دے, جو قرض میں ڈوبے ہوئے اللہ ان کے لیے کوئی راستہ نکال دے. اے اللہ ہمارے نوجوانوں کی اصلاح فرما دے, ہمارے اصلاح فرما دے, جو بگڑے ہوئے ہیں اس کو تو سدھار دے, ہمارے ملک میں پوری دنیا میں امن و شانتی پیدا کر دے. اے اللہ جو قرض میں ڈوبے ہوں اس کے لیے کوئی راستہ نکال, کاروبار ٹھپ ہو گیا اللہ دوبارہ اٹھا دے, آمین. جن لوگوں نے یہ مجلس سجائی ہے اللہ ان کے میزان حسنات میں جگہ دے دے, آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.